हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को जीएसएमपी क्लिनिक एंड न्यूज चैनल के अंतर्गत लेप्रोसी यानी जिसे आप सुनबहरी, कुष्ठ रोग, हैंसन डिजीज, कोढ़ आदि के नामों से जानते हैं। यदि आपको कुष्ठ रोग हो गया है यानी कि सुनबहरी हैंसन डिजीज हो गया है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। हमने पिछले कई वीडियो में हम बता चुके हैं कि लेप्रोसी की यदि मरीज हो जाए तो आपको न हमेशा रुमाल का प्रयोग करनी चाहिए। ये रुमाल का प्रयोग आपको क्यों करनी चाहिए? अक्सर लोग समझते हैं कि लेप्रोसी यानी कि कुष्ठ रोग साथ में रहने से, बैठ के खाने से, हाथ मिलाने से, कुष्ठ रोगियों की सेवा करने से लेप्रोसी आपको हो जाएगा। लेकिन ये बिल्कुल बात गलत है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। कई शोध के अनुसार, कई रिसर्च के अनुसार लेप्रोसी केवल खांसने और छींकने से ही फैलता है। तो यदि आपको लेप्रोसी हो गया है तो अपने घर को बचाने के लिए यानी आपसे किसी अन्य सदस्य का न लग जाए तो उसे कम से कम ये आपको रुमाल का प्रयोग करनी चाहिए। खांसी आए उस समय भी प्रयोग करनी चाहिए। ऐसे कोई भी बीमारी में सब जो आदमी हैं, सिविलाइज आदमी हैं, वो ज़रूर रुमाल का प्रयोग करते हैं। और खांसने के समय, छींकने के समय में भी यदि रुमाल जिनको नहीं रखता है, पास में नहीं है, तो ऐसे करके छींक देते हैं इसी में। ये स्टाइल ज़्यादातर बिहार यूपी के लोगों में देखते हैं। ऐसे इनके पास में गमछी जिसे कहते हैं लपेट के रखते हैं। ये अक्सर शुरू से ही लोग रखते हैं। तो सब लोग जो होगा गमछी या रुमाल का आप प्रयोग करें। खांसने और छींकने के वक्त यदि मास्क पार लग जाए तो लगा कर रहेंगे तो आपके लिए बेस्ट है। कई लोग तो डायरेक्ट ही छींकना शुरू कर देते हैं और खांसना शुरू कर देते हैं, तो दूसरे व्यक्ति पर पड़ता है, आपका डायरेक्ट छींक चला जाए, पानी उसका चला जाए, खांसते हैं उसका कुछ निकल के चला जाए तो कुछ आपको भला बुरा तो कहेगा ही, लेकिन ज़रूर कह देगा कि आदमी गंवार है। तो एक सब आदमी जो है आपका नहीं रुमाल रहने की वजह से इज्जत को खराब कर सकता है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि लेप्रोसी के मरीज हैं तभी आपको रुमाल रखनी चाहिए, हैंडकरचीफ। तो यदि आपको बीमारी भी नहीं है, यानी मान लीजिए कोई भी बीमारी नहीं है, शरीर ही है, कहीं भी कुछ हो सकता है, तो रुमाल रखनी चाहिए। आप बात को समझ रहे होंगे हम रुमाल का वकालत क्यों कर रहे हैं। कई लोग एक ही रुमाल खरीदते हैं, कहीं पर छोड़ देते हैं, कहीं पर खो जाता है। अब फिर वो सोचते हैं इसके बाद हम खरीदेंगे ही नहीं। लेकिन रुमाल कम से कम गंजी, जंघिया ये सब ज़्यादा मात्रा में आपको होनी चाहिए। यानी रुमाल भी 3, 4, 5, 10, 12 भी आप रख सकते हैं कि चले तो आपको कम से कम भूल ना जाए, हर पॉकेट में आपको आसानी से उपलब्ध हो जाए, कहीं पर भी रहे तो आपको आसानी से मिल जाए। थोड़ा रुमाल गंभीर हो तो बढ़िया है, आपकी इज्जत को बचा सकता है। तो आपका शरीर ही है, कहीं पर भी कुछ हो जाएगा, गारंटी नहीं है। मैं कहानी एक सुना देता हूँ, गौर से सुनिएगा। लेप्रोसी के मरीज हैं या नहीं हैं। एक बस में भाई साहब पान बहुत खाते थे, वो जल्दी जल्दी पान चबा रहे थे। दूसरे भाई साहब ने देखा बस में तो कहा कि भाई साहब पान मत खाइए, हमको कहीं उड़ कर पड़ जाएगा। उन्होंने नहीं माना, बोला कि हम 30 साल से पान खाते हैं,
आज तक कोई कंप्लेन नहीं है, हमारा छींटा किसी के शरीर पर आज तक गया ही नहीं है। संयोग की बात देखिए कि उनको खांसी आया, उसके बाद पूरा पान अपने बगल के व्यक्ति पर पूरा भर दिए उन्होंने, और व्यक्ति मना कर रहा था, मान में नहीं रहे थे। काफ़ी उन्हें शर्मिंदा होना पड़ा और ये रुमाल लेकर दूसरे व्यक्ति का हमें पोछना शुरू कर दिए। तो चलिए, ऐसी घटनाएं तो होती रहती है। पान सार्वजनिक जगह पर न खाएं। खांसने के समय, छींकने के समय में, थूकने के समय में काफ़ी ध्यान रखें। बहुत सारे लोग कहीं पर भी थूक देते हैं, कभी कभी होता है किसी के शरीर पर जाकर पड़ता है, ये बहुत बड़ा झगड़ा का कारण भी बन जाता है। तो खांसते वक्त, छींकते वक्त आप रुमाल का प्रयोग करिए, इससे दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता है। कई लोगों को शंका रहता है कि यदि आप लेप्रोसी के मरीज हो गए हैं तो दूसरे व्यक्ति को भी हो जाएगा ये। और दूसरा क्वेश्चन ज़्यादातर आता है, ये यौन संबंध बनाने के दौरान, फिजिकल रिलेशन बनाने के दौरान क्या लेप्रोसी एक दूसरे में जा सकता है? तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि लेप्रोसी जो है STD यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज, यानी यौन संबंध बनाने के दौरान पति पत्नी हो एक दूसरे में नहीं फैलता है। ये फैलता है सिर्फ तो खांसने से और छींकने से। तो खांसने और छींकने के दौरान आपको ये रुमाल जरूर आपको प्रयोग करनी चाहिए। यदि मरीज आप नहीं भी हैं, ऐसे आप स्वस्थ व्यक्ति भी हैं, तो हम आपसे बार बार रिक्वेस्ट करेंगे कि बिना रुमाल का आपको नहीं रहनी चाहिए। शरीर का चूंकि कोई ठीक नहीं रहता है, मान लीजिए कहीं पर आपको आँख में कुछ पड़ भी जाए तो पड़ जाता है, काफ़ी पीड़ा देने लगते हैं। कई तरह का कीड़े मकोड़े, कई तरह का बैक्टीरिया, जीवाणु, जीव, सारे फतिंगे, कीट फतिंग, ये सब क्या क्या होता है, उड़ते रहते हैं। तो ये कोई भी थोड़ा सा छोटा से छोटा जीव भी, कोई भी छोटा से छोटा जीव यदि आँख में पड़ जाए, काफ़ी आपको परेशानी का सामना करना पड़ता है। और उस समय में रुमाल नहीं रहने से काफ़ी आपकी आँखों को नुकसान पहुंचा देता है। और रुमाल का एक कोना आराम से आप रुक जाइए, दूसरे व्यक्ति की सहायता लेकर आपको ये कोमल कोमल आँखों से आराम से निकाल देता है। तो रुमाल का फ़ायदा आपको बहुत ज़्यादा है। बहुत बार आप जाते होंगे, खाना खा लेते होंगे और ये मुर्गा खा लिए या मछली खा लिए और हाथ उसमें पीला पीला हो गया और आपने ध्यान नहीं दिया। जब अपने पॉकेट में लगाएंगे, यदि सादा कपड़ा पहने हैं तो पूरा उसको खराब कर देगा। और ये रुमाल रहने से अक्सर ज़रूरत पड़ता है, जब आप खाना खाएंगे उसके बाद पड़ेगा, कहीं किसी के यहाँ कुछ नाश्ता कर लिए, हाथ से खाना खा लिए, उसके बाद इसकी ज़रूरत पड़ती है। कहीं यात्रा के दौरान कहीं पर हल्के फुल्के चोट लग जाए, खून निकलने लगे, तो आपको ये रुमाल बहुत ही ज़्यादा कारगर रहता है। तो रुमाल बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो हमेशा स्टैंडर्ड व्यक्ति को देखिएगा तो रुमाल जरूर रखते हैं अपने पास में, पहनता है सब कोई, झमकाता है, बहुत कम ही लोग झमकाता है। तो जिंदगी जीना है, एंजॉय करना है, बढ़िया से लाइफ बिताना है। छोटी छोटी बातों पर आपको अमल करनी चाहिए। बहुत लोग ज़िंदगी जीते हैं और बहुत लोग काटते हैं। हमारा विचारधारा से यदि सहमत हो तो ज़िंदगी जीने की कोशिश करनी चाहिए। और ज़िंदगी जीना एक कला है, कला है। ज़िंदगी की बहुत चीज़ों को हम नहीं जानते हैं, इसीलिए विभिन्न तरह का बीमारियों का हमें सामना करना पड़ता है। छोटी से छोटी जानकारी आप यदि रख रहे हैं तो कठिन से कठिन बीमारियों से आप बच सकते हैं। जैसे कि लेप्रोसी है, इसमें आपको खान पान विटामिन युक्त लेनी चाहिए, यानी ताज़ा खाने की कोशिश करनी चाहिए।
कई लोग क्या करते हैं कि एक दिन सब्जी खरीद लेते हैं और एक सप्ताह उसी को खाते रहते हैं। रोज का रोज कोशिश करनी चाहिए कि आप लाएं और खाएं। एक सप्ताह में धीरे धीरे उसकी विटामिन जो है वो कम होने लगता है। विटामिन को कम नहीं होने दे, ताज़ा खाएं और शुद्ध देसी, यदि देसी आपको सब्जी मिले तो और बढ़िया है। और इस तरह से यदि आपको लेप्रोसी का बीमारी हो गया है तो आपको हाइड्रोकोटाइल 2 से 4 बूंद, हमने बहुत सारे वीडियो में हम इसे ज़रूर बताते हैं और बहुत लोग कहता है कि इसका बहुत ज़्यादा फायदा है। कई लोगों का कहना है कि लेप्रोसी के जो मरीज हैं उनका लाइव आप करते रहिए सर, तो लाइव में सभी लोग आना नहीं चाहते हैं। हमने आपको वीडियो में बताने की कोशिश किया है कि हमने एक व्यक्ति का उनका आपको थंबनेल का प्रयोग हमने कर दिया था, तो उन्होंने देख लिया। हालांकि बहुत उनका कटिंग करके लगाए थे, फिर भी उन्होंने कहा कि प्लीज़ सर मेरे फ़ोटो को हटा दिए, दिख रहे हैं। तो कोई नहीं चाहता है। ऐसे भी लेप्रोसी के जो मरीज हैं या किसी भी तरह का आपको बीमारी है तो दवा को लुका छिपा कर ही खानी चाहिए। कई लोग देखते हैं आपको दवा खाते हुए तो आपको समझ जाएंगे कि हमेशा बीमार पर रहने वाले व्यक्ति हैं। इम्प्रेशन अच्छा नहीं रहता है। दवा को कहीं भी सामने ना खाए किसी के, अगर आपको उसको छिपा कर ही खानी चाहिए। कोई भी दवा हो तो बीमारी को कम से ऐसे गुप्त रखना भी ये चिकित्सक के दिशा निर्देश है, गाइडलाइन है कि रोगी का जो भी है गुप्त रखनी चाहिए। जैसे कि कोर्ट में कोई केस चलता है कोई भी पीड़ित का, और ख़ास करके वो जब बलात्कार, रेप जैसे कोई घटना होती है, कोई मर्डर जैसे, तो पूरा स्क्रीन उसको पूरा आपको वीडियोस पर स्पष्ट आपको नहीं चलानी रहती है। ये कोर्ट का दिशा गाइडलाइन है। ठीक उसी तरह से आपको ये जो मरीज हैं लेप्रोसी हैं इनकी गुप्त ही रखा जाता है, सीक्रेट रखा जाता है। गुप्त रोगी भी कोई भी है, किसी प्रकार के आपके पास गुप्त बीमारी है तो सबका नियम वही है। आप घर पर भी गाइडलाइन को पालन आपको करनी चाहिए। आपको दवा किसी भी बीमारी का क्यों ना खाते हो, थोड़ा सा उसे छुपा कर ही रखें तो ठीक है। हम कोई भी बात आपको बताते हैं तो काफ़ी अध्ययन करने के बाद ही बताते हैं। 100 साल के पुराना पुस्तक आप देख सकते हैं, और ये पुराने पुस्तक हमारे फादर द्वारा भी इस पुस्तक को पढ़ी गई है, और उसके पहले भी कई चिकित्सक इसको पढ़ चुके हैं। आज भी हम इस पुस्तक को ही पढ़ते हैं। बहुत ही बेहतरीन हमें जानकारी मिलता है। कई दवाओं को शोध और रिसर्च करने में ये पुस्तक काफ़ी कारगर रहा है शुरू से ही। और लेप्रोसी के जो भी मरीज हैं, जो भी हम जानकारी हासिल करते हैं, इस पुस्तक का हम अध्ययन जरूर आप करते रहते हैं। और लेप्रोसी के दुनिया में जितने भी जड़ी बूटी हैं, जितने भी दवाई संभव है, हमने कोशिश किया है कि उसको जानकारी को हम आगे लाएं और उस पर विशेष तरह का रिसर्च हो। और यदि आपको लेप्रोसी की बीमारी हो गया है तो भी आप अन्य बीमारियों की तरह जीवन आसानी से जी सकते हैं। इसमें केवल करना क्या है, घाव न बने, घाव आपको आगे न हो जाए। हाथ पांव का उंगली की जो टेढ़ा बहुत लोगों को हो जाता है, काफ़ी इलाज के बाद तो सीधा तो हो जाता है, लेकिन आपको मालूम नहीं चला और समय से आपका ट्रीटमेंट इलाज नहीं हुआ और लंबे समय तक आपका हाथ पांव का उंगली टेढ़ा रह गया है, तो आपको इसको हाथ पांव का उंगली सड़े नहीं,
उंगली झरे नहीं, इसकी ध्यान रखनी चाहिए। और आप यदि जागरूक हैं तो आपका बीमारी बिल्कुल उसी समय रोकथाम हो जाएगा, आगे बढ़ेगा नहीं। और काफ़ी ओल्ड अवस्था में पूरा मुट्ठी की बहुत सारे मरीज को हम देखते हैं बन जाता है, तभी भी आपको जीवन जीने में किसी भी तरह का दिक्कत नहीं होता है। लेप्रोसी के जो मरीज हैं उनका पैर का चप्पल अपने आप निकल जाता है, समझ में उनको बिल्कुल नहीं आता है, झंझनाहट होता है, चमड़ा का सुन्न पड़ जाना, ये लेप्रोसी का लक्षण है। चमड़ा मोटा होना, नाखून खराब होना, चमड़ा मोटा हो जाए, कहीं का भी चमड़ा यदि मोटा हो जाए दही की छाली की तरह, वहाँ में आपको कलम हिलाने से, पिन हिलाने से, चिट्ठी काटने से यदि आपको समझ में नहीं आए तो आपको माननी चाहिए कि आपको लेप्रोसी हो गया है। आँखों से कम दिखाई देना, और एमडीटी का दवा लेते लेते यदि आप थक चुके हैं और एमडीटी के दवा से यदि आपका बीमारी ठीक नहीं होता है तो होम्योपैथिक दवा से निश्चित रूप से आपका बीमारी ये 100% ठीक हो जाएगा। यदि आप एमडीटी का दवा खा रहे हैं या अन्य चिकित्सा आप करा लिए हैं, उसके बाद में भी आपका बीमारी जस का तस बना हुआ है, तो आप हमारा व्हाट्सएप नंबर के सहायता से अपने प्रॉब्लम के बारे में अधिक से अधिक जानकारी आप ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है 9801175753 यानी 980 1757 533 पर आप राय ले सकते हैं, विचार विमर्श कर सकते हैं। तो यदि आपको लेप्रोसी हो जाए तो ये आपको बीमारी न फैले घर के अन्य सदस्यों को, तो इसका आप रुमाल सदा प्रयोग करें। खांसने छींकते वक्त आपको जरूर इसका ध्यान रखें कि जब भी आपको खांसी आए, छींक आए, तो आप इस रुमाल को कवर लगा लें। मास्क का भी प्रयोग करें। सभी लोगों को रुमाल रखनी चाहिए, आपको बहुत बढ़िया चीज़ है। और गर्मी का दिन आ गया, थोड़ा बड़ा रुमाल है तो आप थोड़ा सा, चारों तरफ पंखा का तो व्यवस्था नहीं रहता है, इसे झेल के काफ़ी राहत पा सकते हैं। बड़ा होने का फ़ायदा, छोटा रुमाल नहीं, बड़ा होकेगा तो देख लीजिए। और कोई मच्छर आ गया, माछी आ गया, थोड़ा सा कहीं गिर गए तो बस झाड़ लीजिए थोड़ा सा। कहीं एक्सीडेंट हो गया तो बांध देने में आपको मदद करेगा। तो लेप्रोसी के यदि मरीज हैं तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ये एक दूसरे में फैलता नहीं है। रुमाल आप इसका प्रयोग करिए। और आज की जानकारी में हमने अब फोकस किया है बस कि ये फैलता नहीं है। आपको छूने से, बैठने से, साथ में रहने से, बातचीत करने से जब फैलेगा तो रोगी को यदि खांसी है, छींक है, कई मरीजों को लगातार इसमें छींकें आती रहती है, खांसी भी रहता है लेप्रोसी के मरीज को। चूँकि शरीर कमज़ोर होने के कारण आपको ये हाथ पांव का उंगली टेढ़ा ही नहीं होगा, नाखून ही केवल खराब नहीं होगा, बुखार और एलर्जी की भी बीमारी के साथ साथ चमड़ा का सुन्न होना, झंझनाहट रहना, धूप में निकलने में आपको काफ़ी ये कठिनाई का सामना करना पड़ता है, पैर से चप्पल निकल जाए, ये सब कॉमन आपको सब सिम्टम है। उसके साथ में भी आपको कुष्ठ रोग के साथ यदि खांसी, बुखार, सर्दी, हमेशा आपको खांसी रहती है तो होम्योपैथिक दवा से चला जाता है। इसके पहले हमने कम से कम 15 से 20 रोज हमने एक मरीज को देखा था जिन्हें अक्सर खांसी और छींक की शिकायत थी। हमारे ट्रीटमेंट के बाद उनका खांसी और छींक बिल्कुल समाप्त हो गया। तो बार बार छींक रहे हैं तो ये रुमाल का तो प्रयोग करें ही, साथ में आपको ट्रीटमेंट इलाज से बिल्कुल 100% कुष्ठ रोग तो ठीक होता ही है, साथ में यदि आपको छींक है और खांसी है तो वो भी समाप्त हो जाएगा। इसी विशेष जानकारी के साथ हम आपसे विदा लेना चाहते हैं। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। कुष्ठ रोगी होते हुए भी आप हमेशा आशान्वित रहें कि आपका बीमारी जरूर ठीक होगा।